तो बदकिसती से दीगर इस्लामी ममालिक बरस पाकिस्तान में ये जो मसाजिद का निज़ाम है ये रियासत के कंट्रोल में नहीं है और ये बिल्कुल एक प्राइवेट ऑन एंटिटी के तौर पर चल रहा है और उसके जहाँ बहुत कुछ फवायद हैं वहाँ बहुत से नुकसान भी हैं एक तो ये कम्यूनिटी नहीं आती डेफिनेटली उनकी मस्ाजिद जो है व्यासत मदारफ भी हैं वो किसी न किसी अपने निज़ाम को शायद मख्तल मसल के अतवा वाराणा एतबार से अलग अलग जमा होते हैं उनके तो आपस में क्रैशिज भी होते हैं बहुत सी चीज़ें होती हैं लेकिन बहाल हकूमत चूंकि इसको मसाजिद को कंट्रोल में अपने नहीं रखा हुआ ना वो उनको फंड करती है तो वो बिलमूम किसी ऐसी पोजिशन में नहीं होती कि अपनी बात मनवा सके उनसे फिर इसका एक पोलिटिकल एंगल भी होता है कि अगर वो ज्यादा एक हद से ज्यादा उस पर करती है तो उसका पोलिटिकल उनको नुकसान होता है जो कि वो अफोर्ड नहीं कर सकती कोई भी सियासी हकूमत तो ये बुनियादी तजाद था जिसकी वजह से बावजूद दोनों तरफ की बहुत कोशिशें हुई इवन लास्ट जो मीटिंग हुई है ाल सदर अलवी के साथ हुई है इन तमाम उलमा कराम की और उसमें बारह बहुत सी चीज़ें तय हो जाती थी लेकिन मसला है कि वो तय होने के बाद बावजूद उन पर मुकम्मल अमल नहीं होता था इसलिए कि हर मस्जिद का हर मदरसे का जो इंचार्ज है वो अपने तौर पे अपनी मस्जिद और मदरसे की हद तक बिल्कुल फ्री है अलग है उस पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल नहीं है किसी का रियासत का भी नहीं है और उन बड़े कराम का भी नहीं है जो जाके कुछ चीज़ें तय करके आते हैं तो ये इसकी वजह से मामला बहुत ख़राब हुए हैं और बदकिस्मती से दीगर मामला में तो शायद हम फॉलो करते हैं मस्जिद हराम को खाना काबा को और तो मस्जिद नब्बी को उसकी मिसाल लेते हैं तमाम मुसलमान लेते हैं और हमारे लिए उसका एक कायदाना किरदार है लेकिन इस मामले में कुछ ज़्यादा हम उसको भी फॉलो नहीं कर सके अपनी अपनी वजूहत की बिना पे फिर एक पहलू जो और आया जिससे शायद ये हमारा जो मजहबी तबका है ये रियक्शनरी भी हुआ वो रहा है मामला तबलीगी जमात का तबलीगी जमात ये जब मामला शुरू हुआ था तो उस वक्त तबलीगी इज्तम का सिलसिला था प्राइवेंट में चल रहा था या होने वाला था तो उनको कहा गया कि आप इसको मंसूख कर दें जो कि उन्होंने नहीं किया फिर आखिर वक्त में कुछ किया कुछ हिदयात जारी हुई लेकिन बहर वो जो पूरे मुल्क में उनका नेटवर्क है उनकी जमातें थी वो चल रही थी जो जहाँ जहाँ चल रही थी वहाँ तक उनका हुक्म पहुँचा नहीं पहुँचा अगर पहुँचा तो उन्होंने अमल किया या नहीं किया फिर क्लैश हुआ फिर बहुत सी शिकायात आई कि जहाँ जहाँ से वो लोग आए हैं तो इजमा से जहाँ जहाँ पे वो लोग पहुँचे हैं वहाँ वहाँ पे कोरोना के केसेस सामने आए हैं तो रात ने इसको बिल्कुल अपने ऊपर एक तरह से लिया कि अच्छा ये तो मजहबी तबके पर ज्यादा है और सिर्फ हम ही निशाने पर हैं वगैरह वगैरह तो ये सूरत हाल को बहुत आइडियल नहीं रही बदकस्मती से हमें नेक्स्ट टाइम ऐसी कोई सिचुएशन हो तो मेरे ख्याल है रियासत को और ख़ुद को इस पर सोचना चाहिए कि ऐसी कोई सिचुएशन हो तो मामला को डील करने कर का तरीक़ाक क्या होना चाहिए